बहुत पुरानी सर्दी जुकाम है और खांसी है, ठीक नहीं हो रही, तो आपने क्या करना है, 3-4 दिन तक अमरूद को जो है अपना गरम कर लेना है। अमरूद गरम करके दबाकर गरम करना है और उसको गरम अमरूद को खाने से जो है वो जुकाम नजला खांसी ठीक हो जाती है। करके देखिए, मत चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि सबका फायदा हो सके।